हेलो गाइस, तो मैं सोफिया पर्सनल से आपके लिए केमिस्ट्री की एक और नई वीडियो के साथ में। तो यहाँ पर हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पढ़ रहे हैं जिसका नाम है वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। जो भी बच्चे मेरी ये वाली वीडियो देख रहे हैं सबसे पहले जाकर वो लास्ट वाली वीडियोस देख लें। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के कंप्लीट पोस्टुलेट्स आप पढ़ लें और वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के जो भी मैंने आपको एग्जांपल्स बताए हैं लास्ट वाली वीडियो तक वो सब आप वहाँ पर पढ़ लें तो आपको क्लियर आउट हो जाएगा। सारी चीज़ें एकदम कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। ठीक है, तो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में क्या करते हैं, ओवरलैपिंग करते हैं। और वो हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल जो आपस में ओवरलैपिंग करते हैं वो ओवरलैप करके बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं और बॉन्ड का फॉर्मेशन करके मॉलिक्यूल बनता है। ये बेसिकली कॉन्सेप्ट है और इसमें आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो भी हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में कंबाइन होंगे उनके जो स्पिन रहेंगे वो स्पिन कैसे रहेंगे, वो स्पिन उनके अपोजिट रहेंगे, वो स्पिन उनके जस्ट अपोजिट स्पिन रहते हैं। क्लियर? तो अपोजिट स्पिन से वो आपस में कंबाइन होते हैं और आपस में कंबाइन होकर वो ऑर्बिटल का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर हम करने वाले हैं टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग की। ओवरलैपिंग के कॉन्सेप्ट पर है हमारी जो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी है वो पूरी की पूरी ओवरलैपिंग के कॉन्सेप्ट है। लेकिन टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग कितने तरह से होती है, बॉन्ड किस तरीके से बनता है, कौन सा बॉन्ड बनता है किस तरह से ओवरलैप होने पर, वो सब हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो हम यहाँ पर बेसिकली पढ़ रहे हैं टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग एंड नेचर ऑफ कोवलेंट बॉन्ड। बोले कोवलेंट बॉन्ड क्यों आ गया, तो लास्ट वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब भी ओवरलैपिंग होती है तो ओवरलैपिंग होने के बाद में जिस बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है वो बॉन्ड आपका होता है कोवलेंट बॉन्ड। तो टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग एंड टाइप्स ऑफ कोवलेंट बॉन्ड की किस तरह से ओवरलैपिंग होगी और किस तरह से बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। अब यहाँ पर अकॉर्डिंग टू वीबीटी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। जब ओवरलैपिंग होती है तो ओवरलैपिंग होने पर दो तरह के बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। जब ओवरलैप होते हैं हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल तो दो तरह से बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं, जिसमें पहले बॉन्ड को हम बोलते हैं सिग्मा बॉन्ड और दूसरे बॉन्ड को हम बोलते हैं पाई बॉन्ड। ठीक है, सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड मतलब कोवलेंट मॉलिक्यूल जो भी रहेंगे उनमें सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। अब हमारे माइंड में क्वेश्चन ये आता है कि ये तो समझ में आ गया कि जब भी ओवरलैपिंग होती है तो यहाँ पर बॉन्ड्स का फॉर्मेशन होता है और वो बॉन्ड्स या तो सिग्मा बॉन्ड होंगे या फिर वो बॉन्ड कैसे बॉन्ड होंगे, पाई बॉन्ड होंगे। ये हमको क्लियर आउट हो गया है। लेकिन ये जो सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड का कॉन्सेप्ट आप अपन पढ़ रहे हैं कि कब सिग्मा बॉन्ड होगा और कब पाई बॉन्ड होगा, ये हमको देखना है कि सिग्मा बॉन्ड किस तरह से ओवरलैपिंग से बनेगा और पाई बॉन्ड किस तरह की ओवरलैपिंग से बनेगा। सिग्मा बॉन्ड को इस साइन से इंडिकेट किया जाता है, सिग्मा साइन से इंडिकेट किया जाता है। तो सिग्मा बॉन्ड की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो सिग्मा बॉन्ड के अंदर क्या होगा, जो भी हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल रहेंगे वो एक्सियल ओवरलैपिंग करते हैं, एक्सियल पोजीशन से ओवरलैप करते हैं। विच मीन्स दैट कि उनकी जो इंटर न्यूक्लियर एक्सिस रहेगी उस इंटर न्यूक्लियर एक्सिस से वो एक्सियल पोजीशन में ओवरलैप होंगे या तो एंड टू एंड या जिसको हम हेड टू हेड भी बोलते हैं। तो जब हेड टू हेड ओवरलैपिंग होती है, एक्सियल पोजीशन पे ओवरलैपिंग होगी इंटर न्यूक्लियर एक्सिस के पास, तो यहाँ पर जो बॉन्ड बनेगा उस बॉन्ड को हम बोलेंगे सिग्मा बॉन्ड। तो सिग्मा बॉन्ड का बेसिकली मतलब है एक्सियल ओवरलैपिंग ऑफ टू हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल। ठीक है, जिसको हम बोल रहे हैं हेड टू हेड या एंड टू एंड ओवरलैपिंग। ठीक है, अब सिग्मा बॉन्ड तीन तरह की ओवरलैपिंग से बनता है। सिग्मा बॉन्ड का मतलब तो समझ में आ गया, लेकिन ये तीन तरह से जब ओवरलैपिंग होगी, ये तीन तरह से एक्सियल पोजीशन पे जब ओवरलैपिंग होती है तो सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, जिसमें सबसे पहला है एसएस ओवरलैप, दूसरा है एसपी ओवरलैप और तीसरा है पीपी ओवरलैप। ठीक है, जब एक एस ऑर्बिटल और दूसरा एस ऑर्बिटल, एक एस हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल और दूसरा एस हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप करेंगे, म्यूचुअली ओवरलैप करेंगे, तो यहाँ पर जो ओवरलैपिंग होगी वो एस
एस एस ओवरलैपिंग होगी, क्योंकि एक एस ऑर्बिटल और दूसरा एक एस ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप कर रहा है, म्यूचुअली ओवरलैप कर रहा है, और उसकी हेल्प से बॉन्ड बनेगा हमारा सिग्मा बॉन्ड। जैसा कि मैंने आपको यहाँ देख सकते हैं नीचे वाले डायग्राम में बताया हुआ है, ये एक एस ऑर्बिटल था और इस एक एस ऑर्बिटल ने दूसरे वाले एस ऑर्बिटल से क्या किया है, ओवरलैप करा है, और ओवरलैप करके यहाँ पर उनने एस एस ओवरलैपिंग करी है, और यहाँ पर जो बॉन्ड बन रहा है वो बॉन्ड है सिग्मा बॉन्ड। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वाली वीडियो में हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन पढ़ाया था, तो उस हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के फॉर्मेशन में सेम एज इट इज़ हो रहा था कि पहले वाले हाइड्रोजन का 1s एटॉमिक ऑर्बिटल और दूसरे वाले हाइड्रोजन का 1s एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में क्या होते हैं, कंबाइन होते हैं, और आपस में कंबाइन होकर यहाँ पर बनाते हैं एस एस ओवरलैपिंग करते हैं, और यहाँ पर बनाते हैं सिग्मा बॉन्ड। यहाँ पर किसका फॉर्मेशन करते हैं, सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं एस एस ओवरलैपिंग के थ्रू। यहाँ पर बनता है सिग्मा बॉन्ड। सेकेंड जो ओवरलैपिंग है वो है एसपी ओवरलैपिंग, मतलब कि पहले वाला जो एटॉमिक ऑर्बिटल रहेगा वो एस एटॉमिक ऑर्बिटल रहेगा, और दूसरे वाला जो एटॉमिक ऑर्बिटल रहेगा वो पी ऑर्बिटल रहेगा। तो जब एक एस ऑर्बिटल और एक पी ऑर्बिटल एक्सियल पोजीशन पर जुड़ते हैं, कंबाइन होते हैं, हेड टू हेड जुड़ते हैं, तो उस केस में यहाँ पर जो ओवरलैपिंग होगी उसको हम बोलेंगे एस पी ओवरलैपिंग। एस का एक ऑर्बिटल और पी का एक। जैसे कि हम HF मॉलिक्यूल का हमने फॉर्मेशन पढ़ा था, तो उसमें हाइड्रोजन का जो एटॉमिक ऑर्बिटल था वो s ऑर्बिटल था और फ्लोरीन का p ऑर्बिटल था। तो देखिए ये s ऑर्बिटल और ये आपका हो गया p ऑर्बिटल, तो ये आपका s ऑर्बिटल हो जाएगा और ये p ऑर्बिटल का शेप होता है। तो ये हेड टू हेड यहाँ पर क्या हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं, और इस तरह से यहाँ पर जो ओवरलैपिंग एंड टू हेड जुड़ रहे हैं, तो यहाँ पर SP ओवरलैपिंग हो रही है। फिर तीसरी होती है हमारी PP ओवरलैपिंग। तो PP ओवरलैपिंग का मतलब क्या होता है, PP ओवरलैपिंग का मतलब जब ये वाला एटॉमिक ऑर्बिटल हाफ फिल एटॉमिक ऑर्बिटल भी P का होगा और ये वाला एटॉमिक ऑर्बिटल भी P का होगा। जैसे कि हमने F2 मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन पढ़ा था, तो दो फ्लोरीन एटम के अंदर जो दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल थे वो दोनों की दोनों P ऑर्बिटल थे। तो इसका P ऑर्बिटल और इसका P ऑर्बिटल, ये दो P ऑर्बिटल जब आपस में जुड़ते हैं, आपस में कंबाइन होते हैं, तो ये यहाँ पर PP ओवरलैपिंग करते हैं, और इनके बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो कैसा बॉन्ड होगा, सिग्मा बॉन्ड होगा। तो सिग्मा बॉन्ड तीन तरह की ओवरलैपिंग से बनता है, या तो SS ओवरलैपिंग, या SP ओवरलैपिंग, या फिर PP ओवरलैपिंग। ये तीन ओवरलैपिंग अगर होगी तो हमेशा जिस बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा वो बॉन्ड रहेगा सिग्मा बॉन्ड। क्लियर? तो ये आपको सिग्मा बॉन्ड का कॉन्सेप्ट यहाँ पर समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर हम सेकंड कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, हमारा सेकंड बॉन्ड पढ़ रहे हैं। सेकंड बॉन्ड है हमारा पाई बॉन्ड, जिसको हम इस साइन से इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पर हम पाई बॉन्ड की बात कर रहे हैं। तो पाई बॉन्ड में बेसिकली क्या होता है, जो भी हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं वो हाफ फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल साइडवेज ओवरलैपिंग करते हैं। साइड से ओवरलैप होंगे, लेटरली ओवरलैप होंगे, और साइडवेज ओवरलैप होकर वो पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पर जो बेसिकली ओवरलैपिंग होती है वो साइडवेज ओवरलैपिंग होती है, साइड टू साइड ओवरलैपिंग होती है, लेटरल ओवरलैपिंग होती है। और इस तरह से जब वो साइड टू साइड एक दूसरे के साथ में जुड़ेंगे, तो साइड टू साइड एक दूसरे के साथ में जुड़ेंगे तो उनके जो एक्सिस रहेंगे वो एक दूसरे के पैरेलल रहेंगे, ठीक है, और परपेंडिकुलर रहेंगे इंटरन्यूक्लियर एक्सिस के। ये इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है, उसके क्या रहेंगे, परपेंडिकुलर रहेंगे। तो जब साइड टू साइड जो ओवरलैपिंग होती है वो दो तरह से होती है। देखिए जो भी इलेक्ट्रॉन क्लाउड रहेंगे, 2 इलेक्ट्रॉन क्लाउड बनते हैं। यहाँ पर 2 इलेक्ट्रॉन क्लाउड किस तरीके से बनते हैं, एक तो अपर साइड पे बनेगा और एक लोअर साइड पे बनेगा। और ये ओवरलैपिंग केवल साइडवेज जो ओवरलैपिंग होती है वो कभी भी
एस ब्लॉक में नहीं पाई जाती है। ये जो ओवरलैपिंग होती है ये केवल और केवल किस में पाई जाती है, पी ऑर्बिटल में ही बनेगी। तो साइडवेज ओवरलैपिंग यहाँ पर हो रही है। अपर पार्ट में इलेक्ट्रॉन क्लाउड रहता है और लोअर पार्ट में इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है। ठीक है, इस तरीके से आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं और एक ही तरीका होता है इसको रिप्रेजेंट करने का। तो जो भी इलेक्ट्रॉन क्लाउड रहेगा दो पोजीशन पर रहेगा, एक तो अपर रहेगा और एक लोअर रहेगा। तो जब भी एटॉमिक ऑर्बिटल, हाफ फिल एटॉमिक ऑर्बिटल साइडवेज लैटरल ओवरलैप होंगे तो वहां पर जो बॉन्ड बनेगा, वहां पर बॉन्ड बनता है, पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, वहाँ पर पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, मतलब इस तरीके से फॉर्म होते हैं बॉन्ड और इस तरीके से वो ओवरलैप करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि ओवरलैपिंग अपन ने वीबीटी में पढ़ा था कि जब जितनी ज़्यादा ओवरलैपिंग रहेगी, जितना भी ज़्यादा ओवरलैपिंग का एक्सटेंट रहेगा, ठीक है, उतना ज़्यादा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होगा। तो यहाँ पर सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड का कॉन्सेप्ट हम यहाँ पर पढ़ते हैं कि अगर हम देखें ऊपर वाले सिग्मा बॉन्ड में और पाई बॉन्ड में तो एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग किस में ज़्यादा होता है, तो ऊपर वाला जो हमारा सिग्मा बॉन्ड होता है उसमें एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग बहुत ही ज़्यादा होता है। यहाँ पर जो ओवरलैपिंग हो रही है, तीनों ओवरलैपिंग, एस एस ओवरलैप, एस पी ओवरलैप और पी पी ओवरलैपिंग, यहाँ पर ओवरलैपिंग ज़्यादा होती है। और पाई बॉन्ड के अंदर क्योंकि ये साइडवेज ओवरलैप करते हैं, साइडवेज ओवरलैपिंग होने की वजह से इनकी जो ओवरलैपिंग होती है वो इनके कंपैरिजन में कम होती है, विच मीन्स दैट जहाँ ओवरलैपिंग ज़्यादा वहाँ पे बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। तो इस वजह से सिग्मा बॉन्ड हमेशा स्ट्रॉन्गर होता है एज कंपेयर टू पाई बॉन्ड। तो सिग्मा बॉन्ड हमेशा कैसा रहेगा, स्ट्रॉन्ग रहेगा, और पाई बॉन्ड कैसा रहेगा, पाई बॉन्ड वीक रहेगा। तो दोनों का जब भी कंपैरिजन किया जाएगा तो सिग्मा बॉन्ड एक स्ट्रॉन्गर बॉन्ड कहलाएगा और पाई बॉन्ड वीक बॉन्ड कहलाएगा। रीज़न इज़ दैट कि सिग्मा बॉन्ड में ओवरलैपिंग का एक्सटेंट ज़्यादा होता है और पाई बॉन्ड में ओवरलैपिंग का एक्सटेंट कम होता है। तो ये मैंने आपको पढ़ाया है सिग्मा बॉन्ड एंड पाई बॉन्ड। हमने यहाँ पे टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग पढ़ी और नेचर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम और कुछ टॉपिक्स करने वाले हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा चल रहा है वीबीटी, टाइप्स ऑफ ओवरलैपिंग। सभी क्लासेस के पर्पज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी बच्चे मेरी ये वाली वीडियो देख रहे हैं उनसे मेरी इतनी सी रिक्वेस्ट है कि वो जहाँ से केमिकल बॉन्डिंग मैंने स्टार्ट किया है वहाँ से पढ़ें और प्लेलिस्ट में आपको फोल्डर में सारे टॉपिक्स यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है, और जो भी डाउट, जो भी क्वेरी हो उसको आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। तो इसी तरह से जुड़े रहिए हमारे साथ में, वीडियोज़ को लाइक करते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।